الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين ومولانا أبي القاسم محمد ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الحكيم في كتابه المجيد وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم صلوات الله عزیزان محترم, ہمارا موضوع سخن اسپریچول ڈیولپمنٹ, اسپریچول گروتھ اور ریلیجیس اویئرنیس, اس کے اوپر ہم نے گفتگو کا آغاز کر رکھا ہے اور گزشتہ مجالس میں میرا مسلسل فوکس اور بات کی مجالس میں بھی یہ تھا کہ ہم اپنے ہارٹ کو بھی ایڈریس کریں اور ساتھ ساتھ اپنے انٹلیکچوئل اسپیکٹ کو بھی. ایک ہماری وجود میں اللہ تعالیٰ نے ایک پہلو رکھا ہے جو فیلنگز اور ایموشنز سے ریلیٹڈ ہے, اور ایک جو ہے اللہ تعالیٰ نے ہمارے جو برین ہے اور اس کا تعلق لاجک اور تھنکنگ اور انٹلیکچوئل اسپیکٹ سے ہے. تو بہت ضروری ہے کہ ہم دونوں لحاظ سے اپنے آپ کو امپروو کرنے کی کوشش کریں اور ڈیولپ کرنے کی کوشش کریں, اور ایک امبیلنس شخصیت اگر ہم ہوں گے تو اس کا نقصان جو ہے وہ معاشرے کو پہنچے گا. اگر ہم صرف انٹلیکچوئل بن جائیں اور صرف جو ہے ہم لاجیکل اور انٹلیکچوئل اور ریشنل گفتگو کرنے کے عادی ہوں لیکن ہم فیلنگ لیس ہوں اور ہم انسینسیٹیو ہوں دوسروں کے احساسات کے سلسلے میں, اور دوسروں کا درد ہمیں محسوس نہ ہو, ان کی نیڈ اور ان کی احتیاط جو ہے اس کی طرف سے ہم انڈیفرنس ہوں, تو اس کے نتیجے میں ہم ایک امبیلنس سوسائٹی جو ہے وہ کریٹ کریں گے. میں نے گزشتہ مجالس میں اس اہم نقطے پر خاص طور پر فوکس کیا کہ ہم جو بھی دین اور مذہب کے نام پر جو بھی ہم کام کرتے ہیں اس کو ہمیں تین سٹیجز میں دیکھنا ہے. ایک ہم عمل ہیں جو عمل دینی انجام دیتے ہیں اور نماز پڑھتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں, زیارات کے لیے جاتے ہیں, اور اسی طرح سے ہم امام حسین علیہ السلام کی مجلس میں شرکت کرتے ہیں, ہم عزاداری کرتے ہیں. اور دوسرا جو بہت ضروری ہے ہمارے لیے, دوسری سٹیج, وہ یہ ہے کہ ہم اس کی تاثیر اور اس کے افیکٹ کے اوپر بھی ہم سینسیٹیو ہوں, اس میں انسینسیٹیو نہ ہوں, اس میں ہم سیریس ہوں اور سنجیدہ ہوں, یہ نہ ہو کہ ہمارے اندر وہ سنجیدگی موجود نہ ہو. تو یہ ہماری کمیونٹیز میں اس چیز کی شدید ضرورت ہے کہ ہم اس حوالے سے سیریسنیس, جیسا کہ میں نے کہا کہ جو اسپریچول انسان ہوتا ہے اس میں ایک فرق دوسروں کی نسبت یہ ہوتا ہے کہ اس کو اپنی ذات کے سلسلے میں وہ سنجیدہ ہوتا ہے, وہ سیریس ہوتا ہے, وہ واقعاً جو ہے وہ اسپریچول ڈیولپمنٹ جو ہے اس کے لیے امپورٹنٹ ہوتی ہے, انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ اس کے لیے امپورٹنٹ ہوتی ہے. اور ہم نے ایک بڑا اہم نقطہ جو یہاں پر ڈسکس کیا تھا وہ یہ تھا کہ قرآن یہ کہتا ہے کہ ان الدار الآخرہ لاہی الحیوان, The لائف آفٹر ڈیتھ از اے ریئل لائف. تو اگر لائف آفٹر ڈیتھ جو ہے اللہ تعالیٰ کہتا ہے وہ ریئل لائف ہے, تو یہ والی لائف جو ہے اس کا مطلب ہے کیا یہ ریئل نہیں ہے. ہم نے ڈیٹیل میں بہت امپورٹنٹ ایشوز اس آیت کے ذیل میں ہم نے اس کے اوپر بات کی, لیکن صرف یہ کہ اس وقت جو بات مجھے کرنی ہے
कोई इंपॉर्टेंट बात है कि बहुत सी चीजें आखिरत में नहीं होंगी। आखिरत में जो हमारी रियल रिलेशनशिप है इस दुनिया में वो मैनिफेस्ट करेगा, जो हकीकी राबता है वो हमारा मैनिफेस्ट करेगा। मिसाल के तौर पर मैं जबान से बहुत कुछ कहता हूं, मैं क्लेम बहुत करता हूं, मैं दावा बहुत करता हूं, लेकिन उस दावे का असर जो है वो तो एक अलग चीज है, लेकिन एक्चुअल जो सिचुएशन है वो क़यामत के दिन सामने आएगी। यानी फर्ज करें कि मैं कहता हूं मुझसे ज्यादा अली इब्न अबी तालिब से मोहब्बत करने वाला कोई नहीं, मुझसे ज्यादा अज़ादारी करने वाला कोई नहीं, मुझसे ज्यादा अहले बैत से मोहब्बत करने वाला कोई नहीं, मुझसे ज्यादा दीनदार कोई नहीं, मुझसे ज्यादा इबादत करने वाला कोई नहीं, ये सारी चीजें मैं कह सकता हूं, लेकिन जो मैं एक्चुअली हूं वो भी तो कोई चीज होगी ना। हो सकता है मैं एक्चुअली ऐसा ही हूं जैसा कि मैं कह रहा हूं, हो सकता है वाकई मैं मोहब्बत करता हूं, हो सकता है मैं वाकई बहुत बड़ा इबादत गुजार हूं, लेकिन जो एक्चुअल सिचुएशन है वो है क़यामत के अंदर मैनिफेस्ट करेगी। इसका मतलब ये है कि दिस वर्ल्ड इज ऑल्सो इमेजिनेशनल वर्ल्ड एंड सो मैनी थिंग्स आर जस्ट इमेजिनेशन। वी समटाइम्स वी आर इमेजिनिंग दैट वी आर दिस और दैट, वी आर इमेजिनिंग दैट वी आर सुपीरियर देन अदर्स फॉर एग्जाम्पल। तो ये जो इमेजिनेशन की दुनिया है हमारी, हमें इसको एड्रेस करना पड़ेगा और जो रियलिटीज हैं उनको आपस में जुदा करना पड़ेगा। जिस नुक्ते पर मैं फोकस करना चाहता हूं और जो मैंने उस वक्त बयान नहीं किया था वो ये है कि इस दुनिया में जब हम जिंदगी गुजारते हैं एक दीनदार होने की हैसियत से, एक मजहबी इंसान होने की हैसियत से, एक ईमान के हामिल इंसान होने की हैसियत से, तो हमारे लिए हमें सेंसिटिव होना चाहिए कि हमारी जिंदगी में रियलिटी क्या है और रियल एस्पेक्ट क्या है और इमेजिनेशनल एस्पेक्ट क्या है। सलवात पढ़ दीजिए एक मरतबा। और ये कुरान की मैंने आयत आपके सामने पढ़ी और ये, और फिर हमने ये बात की कि जब हम इफेक्ट की बात करते हैं, असर की बात करते हैं, ये जो इमाम हुसैन के रास्ते में हम आंसू बहाते हैं, इन आंसुओं में बड़ी ताकत है। उस ताकत को समझना हमारे लिए जरूरी है। अगर बचपन से हमें सिर्फ यही बताया गया कि हमने रोना है और जन्नत में चले जाना है, तो इस सिचुएशन को और इस अंडरस्टैंडिंग को थोड़ा सा करेक्ट करने की जरूरत है। वो ये कि इन आंसुओं के जरिए से हम किस तरीके से अपने तसावत कल्बी और संगदिली को हम एड्रेस कर सकते हैं और सॉफ्ट हार्टेड बन सकते हैं, हम किस तरह मर्सीफुल बन सकते हैं, किस तरह से अपने अंदर रहमदिली का जज्बा पैदा कर सकते हैं, किस तरह से अपने अंदर अपने आप को कंपैशनेट बना सकते हैं, दूसरे के दर्द का एहसास करने वाला, तो एहसासात और जज्बात जो हैं उनको हम उसके साथ अटैच होना, ये हमारे आंसुओं और फिर इन आंसुओं के अंदर जो है एक ट्रांसेंडेंटल एस्पेक्ट पाया जाता है। ये हमारी दुनियावी गमो अंदोह को कम करने में मदद देते हैं। जब हम अपने किसी दुनियावी गम में रोते हैं, जब हम अपने किसी दुनियावी किसी मुसीबत से, किसी चीज से हम महरूम होते हैं, तो हम इमाम हुसैन को याद करके हम उस गम को कम कर सकते हैं, हम उस गम को रिड्यूस कर सकते हैं। और ये जो सोर्स ऑफ स्ट्रेंथ है, ये सोर्स ऑफ स्ट्रेंथ अल्लाह ताला ने मक्तबे अहले बैत को अता किया है। मक्तबे अहले बैत की पैरवी करने वाले जो हैं उनके पास ये स्पिरिचुअल फोर्स मौजूद है, उनके पास ये स्ट्रेंथ मौजूद है कि वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और अहले बैत के ऊपर जब वो आंसू बहाते हैं तो उसके जरिए से अपनी जिंदगी की मुसीबत पर जो गम है उस गम को हल्का कर सकते हैं। सलवात पढ़ दीजिए एक मरतबा। इसी चीज जो मैं आज की मजलिस से डायरेक्ट बात करना चाहता हूं और वो ये है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अजादारी की जो हम शिरकत करते हैं, इससे एक और चीज भी हमें सीखनी है। अगर हम वाकयन वो सवाब हासिल करना चाहते हैं, वो रिवॉर्ड हासिल करना चाहते हैं, तो हमारे लिए बहुत जरूरी है
कि हम एक और चीज की तरफ भी तवज्जो करें, वो ये है कि हम यजीद और इब्ने ज़ियाद और उमर साद, उनका हम तस्करा करते हैं, उन पर हम लानत भेजते हैं, उनकी क्रूलिटी और उनकी जो जालिमाना हैसियत है उसको हम उजागर करते हैं, हम उसको आश्कार करते हैं, लेकिन हमसे इस चीज का तकाजा सिर्फ नहीं किया गया कि हम ये काम करें, बल्कि हमसे इस बात का तकाजा किया गया है कि हम यजीद की फिक्र को समझने की कोशिश करें, हम उमर साद की फिक्र को समझने की कोशिश करें, हम इब्ने ज़ियाद, क्योंकि ना अब यजीद मौजूद है, ना अब इब्ने ज़ियाद मौजूद है, ना अब जो है वो उमर साद मौजूद है, अब ना दूसरे अफराद मौजूद हैं, लेकिन जो चीज मौजूद है वो फिक्र यजीद है, वो फिक्र उमर साद है, वो फिक्र इब्ने ज़ियाद है। तो उस मेंटेलिटी को समझना हमारे लिए बहुत जरूरी है और उस तर्ज फिक्र को समझना हमारे लिए जरूरी है। और याद रखिएगा कि ये रिवायात में भी ये बात साबित है और ये हम वैसे भी अपने तजर्बे से भी इसको हम देख सकते हैं कि शख्सियात खत्म हो जाती हैं, वो मिट जाती हैं, वो नाबूद हो जाती हैं, उनकी फिक्र कभी खत्म नहीं होती, किसी ना किसी शक्ल में वो फिक्र और वो थिंकिंग, वो स्कूल ऑफ थॉट जो है वो दूसरी नस्लों में मुंतकिल होता चला जाता है, लेकिन इस फर्क के साथ कि उसका उन्वान बदल जाता है, उसकी शक्ल बदल जाती है। अब आपके सामने यजीद नहीं है, अब आपके सामने उमर साद नहीं है। अगर यजीद होता, तवज्जो कीजिएगा, अगर यजीद होता और उसकी फिक्र होती तो हमें समझने में मुश्किल ना होती, अगर इब्ने ज़ियाद होता उसकी फिक्र होती तो हमें समझने में मुश्किल ना होती, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि यजीद नहीं है, दूसरे अफराद हैं जो अपनी शक्ल में इस्लामी लिबादा ओढ़े हुए हैं, इस्लाम की नकाब ओढ़े हुए हैं और अपने आप को ईमान और अपने अंदर जो है वो ईमान की ताकत का इजहार करते हैं, लेकिन फिक्र फिक्र यजीद, ये ज्यादा मुश्किल हो जाता है। इमाम अली अलैहिस्सलाम एक मकाम पर ये फरमाते हैं कि पैगंबर की जंग जो थी वो जो जंग थी वो तंजील की जंग थी और मेरी जंग जो है वो तावील की जंग है। बड़ी अजीब बात है जो मौला अली फरमाते हैं कि जो हमारे नबी ने जो जंग की वो तंजील की जंग थी, जैसे जैसे वही आती जाती थी उसी तरह के लोग थे, वही कुफार थे, वही मुशरकीन थे, उन्हीं से पैगंबर का जो है वो मुकाबला था। लेकिन अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं कि मेरा जिन अफराद से मुकाबला है वो कुफर की शक्ल में नहीं आए, वो शिर्क की शक्ल में नहीं आए, वो इस्लाम की शक्ल में आए, वो मुसलमानों की शक्ल में आए, लेकिन फिक्र वही काफिराना फिक्र थी, वही मुशरकाना फिक्र थी। लिहाजा वहां पर तावील का सहारा लेने की जरूरत है, यानी तावील का मतलब यह है कि हमें अकल से समझना पड़ेगा कि ये वो काफिर नहीं है लेकिन फिक्र उसी काफिर की है, ये वो यजीद नहीं है। सलवात पढ़ दीजिएगा, ये बहुत जरूरी है। खवारिज जो है, इमाम ने उस वक्त कह दिया था कि तुम क्या समझते हो खवारिज खत्म हो गए, इमाम अली फरमाते हैं कि खवारिज जो हैं ये मैं हूं कि जिनकी आंखें निकाल सकता हूं, मैं हूं कि जो इनका मुकाबला कर सकता हूं, जिनके माथों पर सजदों के निशान हों, जो दिन रात नमाजें पढ़ने वाले हों, उनका मुकाबला करना कोई आसान काम नहीं था, कोई आम मुसलमान, कोई आम शख्स जो है उसका मुकाबला नहीं समझ सकते थे। वो कहते थे ये तो बड़े नेक लोग हैं, इनका मुकाबला अमीरुल मोमिनीन ने किया, क्योंकि वो एसेंस को समझते थे, वो स्पिरिट को समझते थे, वो रूह पर समझते थे, उनकी निगाह जो है वो सुपरफिशियल नहीं थी, उनकी निगाह जो है वो सरफेस पे नहीं थी, वो लिटरल अप्रोच के हामिल नहीं थे। यही मौला कायनात हमें सिखाते हैं कि हम अपनी जिंदगी में डेप्थ पैदा करें, हम डीपर लेवल पर जाकर समझें। जब भी हम सुपरफिशियल होंगे, जब भी हम जो है वो सती
हमारी सोच होगी, वहां पर हम बे इंतहा गलतियां करेंगे। तो इस लिहाज से हम ये देखते हैं कि हमारे पास कुरान की एक खूबसूरत आयत है। किसकी आयत है? फिरौन की बीवी आसिया की। एग्जैक्टली जो बात मैंने की वो फिरौन की बीवी आसिया ने जो है उसकी कुरान ने नकल की है। और वो क्या कहती है कि रब्बे इब्ने ली बैतन इंदका। क्या मतलब इसका कि परवरदिगारा आप देखें कि इरफान की आखिरी हद हमें वह नजर आती है। कोई कमी नहीं थी फिरौन की बीवी के पास, ऐशो इशरत की पूरी जिंदगी और महल्लात और हर चीज, लेकिन इन तमाम चीजों के तमाम माती नेमतों के बावजूद उसको ये दुनिया तंग नजर आ रही थी, वो इसको ये दुनिया महदूद नजर आ रही थी, वो इस पर सेटिस्फाइड नहीं थी। और वो जब अल्लाह से कहती है, ये नहीं कहती कि परवरदिगारा मुझे जन्नत में भेज दे, परवरदिगारा मुझे अजीम सवाब अदा कर, उसकी दुआ अजीब है कुरान मजीद के अंदर। वो कहती है कि रब्बे परवरदिगारा इब्ने मेरे लिए बना, इब्ने ली मेरे लिए बैतन एक मकान एक रहने की जगह, इन द काफिल जन्नत तेरे जिसमें तेरी प्रेजेंस मौजूद हो, जिसमें तेरा वजूद भी हो, जिसमें तेरी कुर्बत भी हो। मुझे सिर्फ जन्नत नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ जन्नत का घर नहीं चाहिए, बल्कि मुझे ऐसी जन्नत चाहिए और ऐसी जन्नत में घर चाहिए कि जहां पर तेरा कुर्ब भी मुझे नसीब हो सके। ये फिरौन की बीवी आसिया कहती है। और आगे क्या कहती है? नजनी मिन फिरौन व अमलही। वो मुझे जो है साथ साथ मुझे फिरौन से निजात दे। और ये है वो चीज जिसकी वजह से मैंने इस आयत को पढ़ा, व मिन अमलही और मुझे फिक्र फिरौन से निजात दे और मुझे अमले फिरौन से निजात दे। मुझे सिर्फ फिरौन से निजात ना दे, हो सकता है फिरौन कल को मर जाए, लेकिन फिरौन की फिक्र और फिरौन का अमल जो है वो इस दुनिया में बाकी रहे। तो परवरदिगारा मुझे इस दुनिया में भी जो है फिरौन से भी निजात दे और फिरौन की फिक्र से और उसके अमल से भी मुझे निजात दे। सलवात पढ़ दीजिए। माता जब कोई ये दुआ करता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपने अल्लाह ताला से दुआ की। बहुत तवज्जो कीजिएगा, आपने अल्लाह ताला से दुआ की और अल्लाह ताला ने आपकी दुआ कबूल कर ली। बार बार मैं ये नुक्ता उठाना चाहता हूं कि आवर प्रेयर्स कैन नॉट बी सब्स्टिट्यूट ऑफ वट एवर वी नीड टू डू। वी हैव आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड वी नीड टू पुट आवर एफर्ट, वट एवर वी कैन डू फॉर आवर बेटरमेंट एंड फॉर आवर वेल बींग फॉर आवर प्रोस्पेरिटी वी नीड टू डू। एंड when we are praying then Allah will also support us, then Allah will also help us. If a wife of Fir'aun is asking Allah subhanahu wa ta'ala, in praying to Allah subhanahu wa ta'ala that I want to please oh God rescue me from Fir'aun and the mentality and the thinking and the amal of Fir'aun, so it means that she was also working hard on developing our intellectual level, our spiritual level. So if we are working hard, then Allah is also helping us. Because Allah ne hi aakhri jo natija hai, wo Allah Taala ne ata karna. Wo mere aur aapke haath mein nahi hai. Quran ye kehta hai, Allah Taala ye kehta hai, Quran Majeed mein, ye jo tum beej bote ho zameen ke upar, kya tum fasal tum ugate ho ya main ugata? Yani kitna ye nahi. ये जो सारा कुछ बादल आ जाते हैं और पूरा सिस्टम आता है, तो अल्लाह ताला कहते हैं जो आसमान से पानी, ये क्या तुम इसको पानी को बरसाते हो या मैं हूं इस पानी को बरसाता हूं। ये जो उस जमाने में दरख्तों की लकड़ी को जो है वो आपस में रब करके आग जलाई जाती थी, तो अल्लाह ताला ये कहते हैं कि सारी कॉजेज मौजूद हैं, सारे असबाब मौजूद हैं, और अब आपने जब दो पत्थरों को आपस में रगड़ा तो अल्लाह ताला यहां पे कहता है ये आग तुम जलाते हो या मैं जलाता हूं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अल्लाह ताला का जो फाइनल जो रिजल्ट है वो मेरे और आपके हाथ में नहीं है, वो अल्लाह ताला के हाथ में है। यही वजह है कि हमारे मौला हमारे आका कहते हैं कि अरफतुल्लाह
بفسخ العزائم، میں نے اپنے رب کو پکارا، اپنے پہچانا اپنے ارادوں کے ٹوٹنے سے، جب میں نے دیکھا کہ ہر چیز میرے لیے ممکن ہے، جب میں نے دیکھا کہ دنیا کا کوئی سبب ایسا نہیں ہے جو میرے سامنے نہ ہو، جب مجھے یقین ہو گیا کہ دنیا کی کوئی طاقت اس کام کو ہونے سے روک نہیں سکتی، لیکن میں نے دیکھا کہ نتیجہ سامنے نہیں آیا، میں نے دیکھا کہ وہ انسکسیسفل رہا، یہ کیسے ممکن ہے کہ ہر چیز موجود ہو لیکن نتیجہ سامنے نہیں آ رہا، تو وہاں سے ارادوں کے ٹوٹنے سے مجھے یہ پتا چلا کہ اس کائنات میں کوئی حقیقت ہے کہ جو فائنل رول پلے کرتی ہے کسی چیز کے نتیجے کے برآمد ہونے میں. سلوات پڑھ دیجیے ایک مرتبہ. اللہ تعالی قرآن مجید میں دو طرح سے اپنے نبی کے ساتھ انٹریکٹ کرتا ہے. We have discussed this issue and I again want to bring up this issue here that there are two types of people. When we are interacting other people, when we are in relationship or sometimes we are talking to each other and then we are establishing our relationship, then we need to make our assessment whether this person is heart-based or intellect or head-based, whether this person is heart-driven or head-driven. کیونکہ اس کے بغیر آپ کسی سے انٹریکٹ نہیں کر سکتے. آپ گھر کے ماحول میں ہیں، آپ سے آپ کی وائف یا آپ ہسبینڈ جو ہے وہ اپنی فیلنگز شیئر کر، وہ آپ کے ساتھ اپنا درد شیئر کر رہا ہے اور آپ اس کو انٹلیکچولی شٹ اپ کال دے رہے ہیں اور آپ اس سے اپنے لاجک کے ذریعے بات کر رہے ہیں. ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ احساسات کا جواب احساسات سے کیسے دیا جاتا ہے اور فیلنگز کا جواب فیلنگز سے کیسے دیا جاتا ہے. ہاؤ وی کین رسپونڈ ٹو دا فیلنگز آف ادر پیپل تھرو اینڈ ود آور فیلنگز اینڈ آور ایموشن. And we see the manifestation of this very important aspect in Karbala as well. Inshallah, I will discuss this in later stage. کہ کس طرح امام حسین علیہ السلام نے اپنی فیلنگس کو ایکسپریس کیا ہے، اپنے ایموشنس کو ایکسپریس کیا ہے جب وہ اپنے اصحاب سے گفتگو کرتے ہیں. انہوں نے کوئی عقل اور فکر اور تعقل اور تدبر اور لاجک جو ہے وہاں پر استعمال نہیں کی ہے، بلکہ قلب کی زبان ہم نے استعمال کی ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ تھوڑی سی دیر قرآن کی چند آیتیں پڑھوں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ اللہ تعالیٰ یہ زبان، اگرچہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں تو ہم یہ نہیں کہتے کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی قلب ہے یا اس طرح سے فیلنگز اور ایموشنز ہیں جیسے ہمارے ہوتے ہیں، لیکن آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو کیسے انٹریکٹ کرتا ہے. نبی کے ساتھ نبی کو مختلف قسم کے اللہ جواب دے سکتا تھا، لیکن اللہ ہارٹ ٹو ہارٹ کیسے ہمیں سکھاتا ہے. دیکھیں قرآن کا ایک نیا پہلو ہے جو میں آپ کے سامنے بتانا چاہتا ہوں. صرف یہ نہیں ہے کہ آپ یہ سمجھے کہ میں وہ سائیکولوجیکل ایسپیکٹ صرف بیان کر رہا ہوں. قرآن کیسے اس چیز کی تائید کرتا ہے. جب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک مقام پر قرآن جو ہے وہ یہ فرماتا ہے، کہتا ہے ما ودعا کا ربو کا وما قلا، پیغمبر بہت غمگین ہے، ہمارے نبی بہت غمزدہ ہو جاتے تھے کبھی کبھی، اور کبھی کبھی ہمارے نبی جو ہیں وہ فیلنگ آف لونلینس بڑی خطرناک چیز ہے. کہ کبھی کبھی ہم سب کو یہ ایکسپیرینس ہے کہ ہم زندگی میں تنہائی کا احساس کرتے ہیں، لونلینس کو ہم فیل کرتے ہیں، اور یہ لونلینس کے مختلف لیولز ہوتے ہیں. ایک لیول کیا ہے کہ فزیکلی ہمارے پاس ہمارے دوست نہیں ہیں، احباب نہیں ہیں، فیملی ممبرز نہیں ہیں، تو ہم فیل کرتے ہیں کہ ہم اکیلے ہیں. لیکن کبھی کبھی جو ہے وہ دوسرا لیول یہ ہے کہ سب میرے پاس موجود ہیں لیکن میں اکیلا فیل کرتا ہوں، میں اپنے آپ کو فیلنگ آف لونلینس ہے، کیونکہ میں یہ فیل کرتا ہوں کہ مجھے سمجھنے والے بہت کم ہیں، میرے جو بات میسج میں پہنچانا چاہتا ہوں ایسے افراد موجود نہیں ہیں. مولا کائنات جب کمہل کا ہاتھ پکڑ کے صحرا میں لے کے جایا کرتے تھے تو کہتے تھے کہ
एकोमैल अपने दर्द बयान करते थे। मौला अली का जो दर्द है वो सिर्फ उस जमाने के लिहाज से नहीं था, अगर आज भी अली इब्न अबी तालिब आ जाए तो आज भी उनका दर्द वही है जो 1400 साल पहले का था, याद रखिएगा। और आयतुल्ला मुताहरी ये बात लिखते हैं, देखें बड़ी अजीब बात है जो मैं हैरान हो गया पढ़ के, और कोई मजाक नहीं है जब आयतुल्ला मुताहरी ये बात लिखते हैं, कहते हैं कि अगर अली की, और ये हमारे बारे में लिखा है, किसी गैर के बारे में नहीं लिखा, किसी दुश्मन के बारे में नहीं लिखा, और सुनिए इस बात को, अगरचे ये सख्त है लेकिन ये मुताहरी की बात है, और शायद मैं वो इबारत लेकर आऊं, वो पढ़ूं मैं फारसी में आपके लिए। वो ये कहते हैं कि अगर अली की शख्सियत को हम अपनी मजालिस और महाफिल में तहरीफ करके पेश ना करें, अगर अली की शख्सियत को गलत अंदाज में पेश ना करें, और अली की हकीकी शख्सियत को हम पेश करना शुरू कर दें, तो हम में से जो सब अली के, बहुत से जो अली के दोस्त नजर आते हैं वो दुश्मनों की सफ में चले जाएं। क्या आप समझते हैं कि हम अक्सर जगह पर हम अली की अजमत बयान करने की बजाय हम अली की तोहीन कर रहे होते हैं, हम अली की अजमत के नाम पर हम अली को जो है वो नीचा कर रहे होते हैं, लेकिन हमें खुद ही नहीं पता। क्यों नहीं पता? इसलिए कि जब हम किसी रेकग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट से पढ़े ना हो, जब तक हमारे पास हकीकी दीन की तालीम हासिल ना हो, जब तक हमें इस्लामिक फिलॉसफी का, इस्लामिक थियोलॉजी का हमने असाध्या से ना पढ़ा हो, हम कैसे दीन को समझ सकते हैं, और कैसे हम अहले बैत को हम इंट्रोड्यूस करा सकते हैं दुनिया के सामने। सलवात पढ़ दीजिए, पढ़ता हूं। अल्लाह ताला फरमाता है, बहुत दर्द बयान करते हैं कि कुमैर, मुझे ऐसे अफराद नहीं मिलते कि जिस तक मैं अपने दिल की बात कह सकूं, जो इल्म का दरिया, कितना नेचुरल बलागा आप देखें कि कितना अमीरुल मोमिनीन अपने इस इस्तराब को, अपने इस गम को हमारे साथ शेयर करते हैं, और आज भी अगर अमीरुल मोमिनीन आ जाएं तो आज भी उनकी आवाज यही है कि मैं जो हूं ऐसे अफराद मुझे नहीं मिलते कि जिन तक मैं अपने दिल की बात कह सकूं, जिस तक मैं अपनी अकल की बात कह सकूं। तो इसका मतलब क्या है? कुछ हमें इस पर गौर करने की भी जरूरत है। तो ये, और फिर जब हम इस पे आते हैं आयत पे कि मा वद्दा का वमा कला, जब वही कुछ दिन के लिए नहीं आई तो पैगंबर हमारे गमगीन हो गए, और उन्होंने ये सोचा कि अल्लाह ताला मुझसे नाराज हो गया है, और अल्लाह ताला जो है अब नबी हैं हमारे और पैगंबर हैं, और वो कह रहे हैं कि अल्लाह ताला जो है वो शायद नाराज हो गया है, इसलिए अल्लाह ताला ने वही नहीं भेजी, शायद अल्लाह ताला मुझसे डिसप्लीज्ड हो गया है, शायद अल्लाह ताला ने मुझे छोड़ दिया है। तो अल्लाह ताला, देखिए कल्ब से, कल्ब टू कल्ब, हार्ट टू हार्ट अल्लाह ताला कैसे गुफ्तगू करता है, फीलिंग एंड इमोशंस बेस्ड गुफ्तगू कैसे होती, ये हमें आर्ट सीखना चाहिए। ये आर्ट है एक, जिसको हुनर है एक, जिसको सीखने की जरूरत है। ये ऐसा नहीं है कि सुनने से हमें आ जाए, इसको प्रैक्टिस करने की जरूरत है। अल्लाह ताला ये कहता है, ए रसूल, मा वद्दा का, वी हैव नॉट अबैंडन्ड यू, हमने तुम्हें छोड़ा नहीं है, एंड वी आर नॉट डिसप्लीज्ड विद यू, हम तुमसे नाराज नहीं हुए हैं। ए पैगंबर, तुम ऐसा क्यों सोचते हो? अब देखें ये अल्फाज देखें, अल्लाह ताला कह सकता था कि पैगंबर तुम्हें गम करने की क्या जरूरत है, अब इंटेलेक्चुअली क्या कह सकता है अल्लाह ताला, तुम्हें गम करने की क्या जरूरत है, तुम तो पैगंबर हो, तुमने तो जन्नत में जाना है, तुम्हें तो किसी चीज की परवाह नहीं है। लेकिन अल्लाह ताला ऐसे बात नहीं कर रहा, अल्लाह ताला के अल्फाज देखिए कितने खूबसूरत है। अल्लाह ताला ये कहता है, रसूल, तुम हर वक्त इस बात पर गिरिया करते हो, हर बात इस बात पर रोते हो, और कहते हो कि आयत है कि फला तज़हब नफ्सक अलैकुम हसरातिन इन्नल्लाहा अलीमुन मा यस्नउन, के ऐ रसूल, तुम जो हो इतने गमजदा ना हो कि तुम कोलैप्स होते हुए मुझे नजर आ रहे, ऐ रसूल, तुम्हें इतना अपने आप को हलाकत में मत डालो इन लोगों की खातिर, अगर ये तुम्हारी बात नहीं सुनते तो इसका मतलब ये नहीं है कि तुम अपने आप को हलाक कर लो सोच सोच के और गम में कि जी है मैं इतनी मेहनत करता हूं और लोग मेरे मैसेज को कबूल नहीं करते। अल्लाह ताला हजरत नूह शदीद गमगीन है, हजरत नूह अलैहिस्सलाम शदीद गमगीन है। क्यों गमगीन है? इसलिए कि एक तरफ हुक्म ये मिला है
कि तुम कश्ती को बनाओ, और दूसरी तरफ बारिश के कोई आसार नहीं है, हर तरफ धूप धूप है और सहरा है, और नबी पैगंबर जो हैं फील कर रहे हैं लोनलीनेस को। तो अल्लाह ताला क्या कहता है कि हजरत नूह को ये भी कह सकता था, नूह तुम परवाह ना करो, बनाओ तुम किश्ती, ये भी कह सकता था अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा। अल्लाह ताला ये कहता है वह औहैना इलैहि अनिसना नल फुल्का बिआयुनिना, के हमने वही की नूह के ऊपर, नहीं वह नूह तुम ये कश्ती बनाना शुरू करो हमारी निगाहों के सामने, हमारी प्रेजेंस में, हमारे हुजूर में है नूह, हम तुम्हारे सामने खड़े हैं, हम तुम्हारे सामने मौजूद हैं, तुम घबराओ नहीं। अब देखिए क्या अल्फाज हैं ये, क्या हमने कभी इन अल्फाज पर गौर किया कि अल्लाह ताला अपने नबी से किस तरह से मुखातिब है? कहीं पर अल्लाह ताला इंटेलेक्चुअली मुखातिब है, कहीं हार्ट टू हार्ट रिलेशनशिप है, कि लोग आते हैं, लोग हजरत नूह पर तंस करते हैं, लोग आते हैं उनको मॉक करते हैं और उनको जो है इस तरह से कि डीमोरलाइज करते हैं, लेकिन अल्लाह ताला नूह को उलुल अज़्म पैगंबर को ये कहता है तुम ऐसे कश्ती बनाओ जैसे मेरी निगाह के सामने। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को करबला में कोई कम मुसीबतों का सामना नहीं करना पड़ा, कितने अस्हाब आपकी निगाहों में शहीद हो गए, सारे अहलो अयाल आपके, लेकिन एक शहादत ऐसी थी जहां इमाम हुसैन ने ये अल्फाज अदा किए, वो बिल्कुल बर्दाश्त के काबिल नहीं, सब कुछ बर्दाश्त किया, अली अकबर की शहादत को बर्दाश्त किया, औलो मोहम्मद की शहादत को बर्दाश्त किया, अब्बास की शहादत को बर्दाश्त किया, जिसके बारे में कहते हैं अब्बास तुम्हारे जाने से मेरी कमर टूट गई, उसको बर्दाश्त किया, लेकिन अली असगर की शहादत पर हजरत इमाम हुसैन क्या कहते हैं आप देखिए, कहते क्या है, फरमाते हैं कि परवरदिगारा अगर ये तेरी निगाहों के सामने ना होता, अगर ये तेरे हुजूर में ये वाकया पेश ना आता, तो परवरदिगारा मैं कभी इसको बर्दाश्त नहीं कर सकता, अगर ये काबिले बर्दाश्त हुआ है मेरे सामने तो सिर्फ इसलिए कि ये तेरे हुजूर में तू देख रहा है इसको, तू देख रहा है इस मुसीबत को, और मुझे मालूम है कि इसका अजर मुझे मिलेगा, मुझे मालूम है कि इसका असर होगा। आपने देखा कि कैसे हार्ट टू हार्ट डिस्कशन है जो वहां पर जो है अल्लाह ताला हमारे साथ, कुरान मजीद में ये मिसालें हमें मौजूद हैं। तो ये सिर्फ मिसालें देना मकसूद था कि हम जो है वो इन चीजों को समझें और हम इस चीज को देखें। फिर जब हम अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं, मैं चाहता हूं कि हम जो है वो एक मशहूर कौल है जो इमाम का मैं आपके सामने आज पढ़ना चाहता हूं, और उसके ऊपर भी हम साथ साथ, क्योंकि हम अपने टॉपिक के साथ साथ जो स्पिरिचुअल डेवलपमेंट है हम उसके ऊपर रोशनी डाल रहे हैं। इमाम फरमाते हैं इन्नल्लाह इदा अरादहु बिअब्दिन खैरा, व्हेन अल्लाह वांट्स टू हैव समथिंग, व्हेन अल्लाह वांट्स बिअब्दिही फॉर हिज सर्वेंट, व्हेन अल्लाह वांट्स फॉर हिज सर्वेंट टू फॉर गुडनेस एनी काइंड ऑफ गुडनेस, सो कहते हैं कि देन अल्लाह विल गिव यू अ तौफीक, Allah will give this tawfiq to his servant that if someone is criticizing this person, then he will be able to listen to this one. Yani jab koi tanqeed kare aapke upar, when someone is challenging you, when someone is questioning you, when someone is criticizing you, then qabila, this person is accepting this one. Ki kya hai jo hamare दसवें इमाम इमाम हादी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं, ये कौल जो है। सो आई जस्ट वांटेड टू मेंशन सम वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स दैट व्हेन वी आर बीइंग क्रिटिसाइज्ड एंड समवन इज क्वेश्चनिंग अस एंड समवन इज चैलेंजिंग अस, देन वी आर बिकमिंग वी आर बीइंग ऑफेंडेड, और हम ऑफेंड करते हैं एंड देन वी रिएक्ट ऑन इट। तो ये इमाम फरमाते हैं, और इसको मैं चाहता हूं कि हम इसको मसले को समझें कि हमारी जिंदगी में, एक और इमाम इमाम जवाद ही फरमाते हैं कि मोमिन की सिफात ये है, तीन सिफात में से मोमिन की सिफत ये है कि वो है कि
मैं यकबिलो, जो कबूल करता है नसीहत को जब उससे नसीहत की जाती है। तो हम अगर इस मसले को देखें तो इट्स वेरी डिफिकल्ट, यू नो, इफ समवन इज क्रिटिसाइजिंग अस देन बेसिकली वी आर फीलिंग हर्टफुल एंड वी आर डीमोरलाइजिंग। समटाइम्स इट्स इन पुअर वर्डिंग और पुअरली प्रेजेंटेड एंड समटाइम्स पीपल आर जस्ट ओवर जनरलाइजिंग समथिंग। ओवर जनरलाइजिंग मीन दैट दे आर सेइंग यू आर ऑलवेज लाइक दिस, यू आर ऑलवेज लाइक दैट। सो इट मीन्स पीपल आर डूइंग दिस वन, दिस इज वेरी हर्टफुल फॉर अस। सो देर इज अनदर एस्पेक्ट दैट इफ यू वॉन्ट टू क्रिटिसाइज समवन, इफ यू वॉन्ट टू क्वेश्चन समवन, देन वट काइंड ऑफ करेक्टरिस्टिक्स यू नीड टू हैव, यू नीड टू हैव मॉरल एंड एथिकल एस्पेक्ट्स। सो दिस इज अनदर एस्पेक्ट दैट आई मे डिस्कस लेटर ऑन, बट आई वॉन्ट टू मैंशन that it is extremely important for us that if someone is questioning us or challenging us, how we need to respond to this person. First thing is, pehli cheez hamare liye zaruri hai ki hum apni zindagi mein, when we are talking about our development, our spiritual development, if we are serious to develop ourselves and refine our heart, then we need to take the opportunities to improve ourselves. There are lot of opportunities and we can take benefit from these opportunities, but we shut down these opportunities. We don't avail these opportunities for ourselves, and then we miss this opportunity, and then as a result, we will not be able to, then we are not going to develop ourselves, and then we are not going to grow in spirituality and in intellectuality. So, ye issue jo hai, important hai, कि हम अगर कोई शख्स हम पर क्रिटिसाइज करता है तो हमें कुरान और सुन्नत की रोशनी में उसको किस तरीके से जो है वो हमें उसको मद्देनजर रखना है। तो अगर हम इफ वी आर फाइटिंग बैक एंड लैशिंग बैक, तो दिस इज नॉट राइट थिंग। इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि हम जो है थोड़ा सा उसको थोड़ा सोचे वहां, थोड़ा सा रुके, और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज जो हमें अहदीस में मिलती है, जो मैं आपकी खिदमत में देना चाहता हूं, कि हमेशा जो नेगेटिव चीजें होती हैं हमारी सराउंडिंग्स में, आप बात कर रहे हैं फुल ऑफ नेगेटिविटी है, लेकिन नेगेटिविटी में पॉजिटिव एस्पेक्ट तलाश करना, ये है मोमिन की सिफत। कि अगर किसी जगह पर कोई मनफी पहलू पाया जाता है तो आप उसको मनफी को मनफी कंसिडर ना करें जैसे अक्सरियत करती है, बल्कि जरूरी यह है कि आप उसमें कोई पॉजिटिव चीज तलाश करें। जैसे आप मुझे कहते हैं कि आपकी जितनी भी पोस्ट हैं वो सारी रिपीटेड हैं, मसलन आप रिपीट करते हैं उसको, हो सकता है मैं ऑफेंड हो जाऊं और मैं इसको नेगेटिव लूं, लेकिन ये भी तो हो सकता है कि मैं इसको पॉजिटिव लूं और मैं ये सोचूं कि मुझे थोड़ा सा इसमें इनोवेशन लाने की जरूरत है, थोड़ी सी मुझे क्रिएटिविटी लाने की जरूरत है। तो हमेशा क्रिटिसिज्म के अंदर जो है कहीं ना कहीं कोई ट्रुथ भी हो सकता है, और कुरान बार बार ये कहता है कि तुम उसको मत देखो जो कह रहा है, उसको देखो जो बात कही जा रही है। यानी हमारा तवज्जो जो है वो शख्स पे नहीं होनी चाहिए कि ये तो मेरा दुश्मन है, ये तो मुझे क्रिटिसाइज करेगा भी, ये तो मुझे लेट डाउन करना चाहता है, ये तो मुझे क्रिटिसाइज क्वेश्चन करेगा। नहीं, कुरान ये कहता है कि तुम इससे पहले कि उसकी शख्सियत पर जाओ, तुम्हारे लिए जरूरी है कि तुम उसके कॉन्टेंट्स के ऊपर जाओ। तुम देखो कि क्या उसके कुंड, हो सकता है कोई दुश्मन है तुम्हारा, हो सकता है कि तुम्हें जलील करना चाहता हो सकता है तुम्हारे साथ डिसरिस्पेक्टफुल हो, लेकिन जो बात वो कर रहा है हो सकता है वो ठीक हो, वो बात तो ठीक हो सकती है। तो अगर वो दुश्मन भी है, कुरान ये बात करता है एक जगह पर के हदीस के अल्फाज है कि खुजिल हक मिन अहले बातिल, के हक जो है वो हासिल करो अहले बातिल से। रिवायत के अल्फाज में आपके सामने पढ़ रहा हूं, और हक जो है, और ला ताखुसुल बातिल मिन अहले हक, लेकिन अहले हक से बातिल मत लो, तुम उनसे बातिल अख्स मत करो, लेकिन बातिल लोग जो हैं, जो गलत लोग हैं, उनसे हक तलाश करो, उनकी बातों में, उनके एटीट्यूड में, उनकी फिक्र में, उनके फेल में, उनके कॉल में जो अच्छी चीजें हैं उसको तलाश करो, और अपने आप को उसके जरिए से इंप्रूव करने की कोशिश करो। कुरान ये कहता है कि एक मकाम पर कि वह बशर इबादल लजीना यस्तमेउन अल कौल फयत्तबेउन अहसना,
देखिए कुरान की आयत कितनी जबरदस्त है, कुरान कहता क्या है कि फबशिर इबाद अल्लदीना, बिशारत दे दो उन अफराद को, यस्तमेउन अल कौल, कि जो किसी की बात को सुनते हैं। देखिए कुरान ने इसमें सब कुछ कह दिया जो मैं आपके सामने बता रहा था। कुरान ये कह रहा है कि तुम बिशारत दे दो उन अफराद को कि जो कौल को सुनते हैं, यस्तमेउन अल कौल, जब भी उनसे कोई बात की जाती है तो उस बात को सुनते हैं, अच्छी तरह सुनते हैं और लिसन करते हैं उसको, बजाय इसके कि फौरन रिएक्ट करने लगे, बजाय इसके कि फौरन गुस्से में आ जाए, बजाय इसके बल्कि वो सुनते हैं, बिशारत दे दो इन अफराद को, और फिर वो कहते हैं सुनने के बाद फयतबेउना अहसनहु, और फिर मुख्तलिफ लोगों की बहुत ही बातें सुनकर एक ही मौजू के ऊपर, इसके बाद वो फयतबेउना अहसनहु, उसमें से जो बेहतरीन है उसको वो निकालते हैं, उसको वो समझते हैं उनको बातों को, तो अहसनहु जो बेहतरीन है, जो बेस्ट है उसको चूज करते हैं। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब यह है कि पहले कुरान ये कहता है जो बात भी तुम्हें की जाती है उसको ठंडे दिमाग से और ठंडे दिल से उसको सुनो, और सुनने के बाद उसमें अगर कोई गलत चीज है तो उसको इग्नोर कर दो, और अगर कोई अच्छी चीज है, अगर कोई ट्रुथ है, अगर कोई हक है, अगर कोई तुम्हें फायदा पहुंचाने वाली चीज है तो तुम्हें चाहिए कि तुम इसको जो है वो अपने लिए इसको जो है वो अक्स करो। तो ये, और फिर कुरान कहता है कि इदफा बिल्लती ही आसन, जो मैंने आयत पढ़ी है कि ला तस्तबिल हसनतो वला असैया, कुरान कहता है क्या अच्छाई और बुराई आपस में बराबर हो सकती है? क्या ये मुमकिन है कि अच्छा और बुरा बराबर है? फिर कहता है कि इदफा बिल्लती या आसन, कि अगर कोई बदी के साथ, ईवल के साथ, शर के साथ तुम्हारे साथ बात करे या तुम्हारे साथ उसका ऐसा बिहेवियर हो तो तुम किस तरह करो? अहसन, यानी बेस्ट तरीके से, सुपरलेटिव डिग्री कुरान इस्तेमाल कर रहा है, तुम बेहतरीन तरीके से उसको रिस्पॉन्ड करो। क्या हमारे माशरे में ऐसा होता है कि हम जो है वो फौरन अगर कोई बात ऐसी होती है जो हमारे दिल को लगती है तो हम उसी सतह पर हम जवाब देते हैं, हम गाली का जवाब गाली से देने की कोशिश करते हैं? कुरान ये नहीं कहता, कुरान कहता है बेहतरीन तरीके से अगर तुम ये करोगे तो उसके नतीजे में आगे कुरान क्या कहता है, आगे कुरान मजीद ये कहता है कि अगर तुम्हारे दिल में कोई अदावत है उस शख्स के बारे में, अगर कोई दुश्मनी है, तो अल्लाह ताला अपने फजल से इस दुश्मनी को रहमत में बदल दे, इसको मोहब्बत में बदल दे। ये अजीब चीज। अब अगर आप इसको देखें और हमारे मिंबरों पर जो हो रहा है, दूसरे मकातिब फिक्र के साथ तोहीन आमेज सब स्टैंडर्ड बातें, एब्यूसिव लैंग्वेज इस्तेमाल करना और दूसरों के दिलों को सदमा पहुंचाना और हर्ट करना दूसरों को, और दूसरों की शख्सियत को उनको जो है लेट डाउन करना और इंसल्टिंग लैंग्वेज इस्तेमाल करना, डिसरिस्पेक्टफुल इस्तेमाल करना, मैं सिर्फ ये पूछना चाहता हूं कि हम रिजल्ट मुझे बता दें क्या है। अगर इसका रिजल्ट पॉजिटिव है तो बड़ा अच्छा है, सारे आज मिलकर गालियां दें उठ के सबको, के आ रहे हैं उनके सामने दिन भर आप लोग गालियां दें, रिजल्ट क्या होगा? रिजल्ट यही है कि हम अहले बैत से करीब करने की बजाय उन्हें अहले बैत से दूर कर रहे हैं, इस जबान से, अपनी लैंग्वेज के जरिए से, अपने बिहेवियर के जरिए से, हम हैं कि जो अपने अहले बैत की अजमत को जो है दूसरों के सामने नीचा करते हैं सिर्फ अपनी लैंग्वेज के जरिए से। अगर हम उनके इमाम रजा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि रहमत है अल्लाह ताला की उस शख्स पर जो हमारे उलूम को सीखता है, और हमारे उलूम को सीखने के बाद इल्म हासिल करता है, यतअल्लमु उलूमना, इल्म हासिल करता है और उस इल्म को फिर फैलाता है, और फिर आगे क्या फरमाते हैं कि लव खाना, अगर हमारे फजाइल को दुनिया के सामने पेश कर दिया जाता और हमारी फजीलत को, तो ये मुमकिन नहीं था कि वो हमारी इत्तबा ना करता। ये जो लोग हमारी इत्तबा नहीं करते, इसकी वजह यह है कि हमारी प्रेजेंटेशन में प्रॉब्लम, जिस तरह हम चीजों को पेश करते हैं उससे हम लोगों के दिलों में और ज्यादा नफरत बिठा देते हैं, हम उनके दिलों में मोहब्बत नहीं बिठाते। आप में से कोई शख्स मुझे ये बता दे कि दूसरों की शख्सियत को गालियां देने से, टॉन्टिंग करने से और इस तरह से मॉक करने से,
मिंबर के ऊपर, क्या वो लोग जो हैं उनके दिल में अहले बैत की मोहब्बत पैदा होगी? आप मुझे आज ही बता दें इस बात, क्या ये खुद हमारे लिए एक बहुत बड़ा चेक नहीं है? ये खुद हमारे लिए बहुत बड़ा है कि जिसको हम जो है वो अपनी जिंदगी में जिसको समझने की जरूरत है कि किस तरह से जो अगर बुराई है, अगर बदी है, अगर शर है, तो उस शर को हम किस तरीके से जो है हम उसको दूर कर सकते हैं और किस तरह अच्छे तरीके से हमें जो है उसको सामने लेके आना है। लेकिन जो अहम तरीन बात मैं करना चाहता था कि क्रिटिसाइज जब हमें करते हैं कोई, तो हमें पहली बात तो ये कि उसको सुनना चाहिए, बेहतरीन को इंतखाब करना चाहिए अगरचे वो हमारा दुश्मन हो। एक और चीज और आखिरी नुक्ता आज की मजलिस का, जिसको बहुत मैं चाहता हूं कि आप लोग गौर करें, आज की मजलिस की ये स्पिरिट है और रूह है असल में जो मैं मैसेज देना चाहता हूं, और वो ये है कि हम एटीट्यूड ऑफ जो थैंकफुलनेस है वो अपने अंदर डेवलप करें। जब हम किसी क्रिटिसिज्म को नहीं सुनते, जब हम किसी तनकीद को नहीं सुनते, उसकी एक वजह क्या होती है? उसकी एक वजह ये होती है कि हम एप्रिशिएटिव नहीं है। ये जो एप्रिशिएट ना करने की आदत हमारे माशरों में आ गई है कि हम किसी को एप्रिशिएट नहीं करते, हम उसको जो है वो एनकरेज नहीं करते हम अपनी जिंदगी में, तो उसके नतीजे में क्या होता है? जब हमारे अंदर ये वाला एटीट्यूड हमारे अंदर नहीं होता, ग्रेटिट्यूड का एटीट्यूड नहीं होता, तो उसके नतीजे में हम तनकीद को बर्दाश्त नहीं कर पाते। अगर आज आपके अंदर ये वाला अखलाकी पहलू डेवलप हो जाए और हम कल्टीवेट करने में कामयाब हो जाएं, तो आप ये देखिएगा कि हमारी जिंदगी तब्दील हो सकती है। लेकिन जब आप जब आप एक्सप्रेस कर रहे हैं अपने एप्रिसिएशन को, तो उसके चार निकात हैं जो मैं समझना चाहता हूं। उससे होता क्या है जब आप अपनी जिंदगी में एप्रिशिएटिव होते हैं, उससे होता क्या है? ये रिवायात और अहदीस से मैंने आपके लिए चीजें इंतखाब की हैं, जिसमें पहली चीज ये है कि यू फील हैप्पियर, यू फील प्रोडक्टिव एंड यू फील कंपैशनेट। सो फीलिंग ऑफ हैप्पीनेस इज वेरी इंपॉर्टेंट, दैट यू फीलिंग डिलाइटफुल, दिस इज फर्स्ट थिंग। एंड द सेकेंड इज वेरी इंपॉर्टेंट, दैट इफ यू आर एप्रिशिएटिव पर्सन, देन यू आर रेडी टू ट्रांसफॉर्म फ्रॉम वन स्टेज टू अदर स्टेज। यू कैन चेंज योर माइंड सेट, यू कैन चेंज योर थिंकिंग, क्योंकि आप एप्रिशिएट करने की आपके अंदर सलाहियत है। इसका मतलब यह है कि अब आप ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। अगर कल तक आप सेल्फिश थे, तो आप सेल्फिशनेस से निकल सकते हैं। अगर कल तक आप एरोगेंट थे, तो आप अपने एरोगेंट बिहेवियर को चेंज कर सकते हैं। अगर कल तक आप थैंकलेस थे, तो आप अपने आप को चेंज कर सकते हैं। क्यों चेंज कर सकते हैं? क्योंकि आप जिंदगी में एप्रिशिएटिव इंसान हैं। आप दूसरों का शुक्रिया अदा करना जो है वो जानते हैं। और तीसरा यह है कि आप कभी एहसान को फरामोश नहीं करते। कितनी दफा ऐसा होता है कि बहुत से लोग हमारी मदद करते हैं, लेकिन हम उनको एक्नॉलेज नहीं करते और हम ये समझते हैं कि नहीं, ये तो हमारी वजह से ऐसा हुआ है। ये जो कारून है वो ये क्या कहता है? वो कहता है कि उती तहु मिन इल्म मिन इंदी, के ये इल्म जो दिया गया है, ये सब कुछ जो खजाना मुझे दिया गया है, ये मेरी वजह से मुझे दिया गया। चूंकि मेरे पास इल्म था, मेरे पास काबिलियत थी, लिहाजा मुझे बजाय इसके कि अल्लाह का शुक्र अदा करें, उसके मुकाबले में सुलेमान पैगंबर जो हैं वो क्या कहते हैं? जिनके पास सारी दुनिया की ताकत थी, जिनके पास परिंदे उनके कंट्रोल में थे, हवा उनके कंट्रोल में थी, उनके कंट्रोल में जिन्नों इंस उनके कंट्रोल में थे, लेकिन वो क्या कहते थे कि मैं अपने रब का शुक्र अदा करता हूं। मेरा रब ये देखना चाहता है कि अवलम अवा अश्करो अम यकफुर, कि मैं उसकी अकफुर, कि मैं उसकी मुखालफत करता हूं, कुफर इख्तियार करता हूं, या उसका शुक्र अदा करता हूं। ये इम्तिहान है मेरे लिए। अल्लाह कभी नेमतों के जरिए से इम्तिहान लेता है और अल्लाह कभी मुसीबतों के जरिए से जो है वो इम्तिहान लेता है। हम अक्सर जगह पर लोगों की एहसान को फरामोश कर देते हैं, तो ये एक्नॉलेजमेंट और जब हम किसी को शुक्रिया अदा करते हैं। और आखिरी एक और चीज ये है कि आया हमें ये भी देखना चाहिए कि
हमारा रोल क्या है, हमारा एटीट्यूड क्या है. बिकॉज आई हैव ऑलरेडी डिस्कस दैट इट इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट दैट वी पे अटेंशन टू आवर सेल्फ, वी पे अटेंशन टू आवर सेल्फ अवेयरनेस. सो वी नीड टू नो आवर डेफिशिएंसीज, आवर प्रॉब्लम्स. सो वी आर सो एंगेज्ड इन दिस एक्सटर्नल वर्ल्ड एंड वी आर नॉट एबल टू सिट विद आवर सेल्फ. सो वी नीड टू सी that we are lacking something, we have shortcomings, and it is very subtle and it is very delicate, it's very difficult to understand whether I am wrong or not. So we need lot of reflection, lot of intellectuality, so that we will be able to understand. So when we, what I am trying to say, we need to see our attitude, whether I am playing active role in this world. When I see my social life, whether it is active or reactive role, you know there is a difference between active role or reactive role. कुछ लोग होते हैं जो हमेशा react करते हैं. मुझे ये देखना है कि क्या मैं हमेशा react करता हूँ या मैं act करता हूँ. क्या मैं जो है वो किसी से जब तो reaction में क्या होता है, मैं एक चीज बताता हूँ क्योंकि more psychological है, मैं उसमें नहीं जाना चाहता. एक नुकता बताना चाहता हूँ, जब आप react करते हैं तो उससे क्या होता है, जब आप एक्ट करते हैं तो उससे क्या होता है, जब आप रिएक्ट करते हैं तो रिएक्ट करने वाला जो है वो दूसरे को रिस्पॉन्सिबल ठहराता है. अदर पर्सन इज रिस्पॉन्सिबल, नॉट मी. लेकिन जब आप एक्ट करते हैं तो उसमें आप अपने आप को भी रिस्पॉन्सिबल समझ सकते हैं और दूसरे को भी आप रिस्पॉन्सिबल समझ सकते हैं. तो आप सोचिए कि कितना खतरनाक है कि आप हमेशा दूसरे को रिस्पॉन्सिबल समझें और दूसरे को गलत समझें और अपने को कभी आप गलत ना समझें. और आखिरी चीज जो मैं आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूं, इफ वी आर अप्रिशिएटिव टू अदर्स एंड इफ वी आर थैंकफुल टू अदर्स, देन वी आर नॉट ऑलवेज कंपेयरिंग आवर सेल्फ विद अदर पीपल. ये जो कंपेरिजन होता है ना, ये बहुत खतरनाक होता है कि हम जब तक आप थैंकफुल नहीं होते तो आप दूसरा शख्स है जिसने आपकी मदद की, जिसने आपकी हेल्प की, किसी मौके पर आप पर उसने एहसान किया, तो आप जो है फौरन कंपेयर करने लगते हैं कि मेरी तो ये शख्सियत है, मेरी तो ये पोजीशन है, मेरी तो ये तालीम है, अगर इसने मेरी मदद की भी है तो इसकी क्या हैसियत है कि मैं इसको अप्रिशिएट करूं. मेरी तो शख्स देखिए, अब आप क्या कर रहे हैं, आप मुसलसल कंपेरिजन कर रहे हैं. जब आप कंपेरिजन करेंगे तो इसका मतलब है यू आर रियली अनथैंकफुल पर्सन. लेकिन अगर आप थैंकफुल पर्सन हैं तो फिर आप ये नहीं सोचेंगे कि आप कितने बड़े हैं. अगर क्यों मौला क्यों कहते हैं मन अल्लमनी हरफन फकत सय्यरनी, जिसने एक लफ्ज मुझे सिखाया उसने मुझे अपना गुलाम बना दिया. मौला कायनात फरमाते, मौला कायनात किसी को शो ऑफ करने के लिए ऐसा नहीं करते. ही वॉज नॉट, ही इज नॉट प्रिटेंडिंग. वो रियल सेंस में हमें बताना चाहते हैं कि मैं जितना बड़ा, क्या अली से बढ़कर किसी को हम तसव्वुर कर सकते हैं. अली जैसी शख्सियत कहता है कि एक लफ्ज, ये एप्रिसिएशन इसको कहते हैं कि हम आइम्मा की जिंदगी में देखते थे कि वो कैसे शुक्र अदा करते थे, कैसे वो एप्रिशिएटिव होते थे. ये चीज है कि जो हमें सीखने की, ये जो कंपेरिजन करने बैठ जाते हैं हमेशा. और फिर साथ साथ एक और खतरनाक चीज ये है कि हम कंपेरिजन अपने बच्चों का करने लगते, दूसरों के बच्चों के साथ. ये डेंजरस चीज है कि जिसको हमें सोचना चाहिए. और हम अपने आप को भी मुसीबत में डालते हैं और बच्चों को भी हम मुसीबत में डालते हैं, इसलिए कि दूसरों के बच्चों से कंपैरिजन करने के नतीजे में हम कुछ चीजों को इग्नोर कर देते हैं. और वो ये है कि उन बच्चों के, दूसरों के बच्चों के अलग सरकमस्टांसिस हैं, उनके पेरेंट्स अलग हैं, उनके पास जो वसाइल और इम्कानात है वो आपसे मुख्तलिफ हैं, आपकी अपनी एक जो है वो सरकमस्टांसिस हैं, आपकी अपनी कंडीशंस हैं, आपकी अपनी मुश्किलात हैं, उसमें आपने अपने बच्चों की तरबियत की. हमारे यहाँ होता क्या है कि फला के बच्चे तो बहुत अच्छे हैं, फला के बच्चे तो टॉप करते हैं, वो तो बड़े अच्छे ग्रेड लेते हैं, हमारा बच्चा जो है बस. इसके नतीजे में हम बच्चे की जो सेल्फ स्टीम है उसको भी तबाह करते हैं, हम उसको भी, बच्चे को भी जो है वो उसकी इज्जत नफ्स जो है उसको हम मजरूह करते हैं और अपने आप को भी मुसीबत में डालते हैं. और स्पिरिचुअल शख्स कौन होता है, याद रखिएगा, स्पिरिचुअल शख्स वो होता है जो अपना जो कंपैरिजन है वो दूसरों से नहीं करता, अपना कंपैरिजन अपने आप से करता है.
अपने आप से कंपैरिजन करता है कि कल तक मैं इस लेवल पर था, आज मुझे इस लेवल पर आना है। कल तक मैं अपने लेवल्स को वो देखता है, वो ये नहीं देखता कि दूसरे का लेवल ये है तो मैं जल्दी से जंप मार के उस लेवल पर पहुंच जाऊं। जहां तक दर्श हासिल करना है, इबरत हासिल करना है, लर्न करना है, लेसन हासिल करना है, उसके लिए हमें सबसे रब्ता रखना चाहिए। लेकिन जब हमने स्पिरिचुअली अपने आप को डेवलप करना है तो हमें अपनी लेवल को देखना है, अपने आप को देखना है, अपने सर्कमस्टांसेस को देखना है, उसके नतीजे में हमें फैसला करना है कि हमने अपने आप को कितना जो है वो रिफाइन किया है, कितना हमने ग्रो किया। सलावत पढ़ दीजिए। बस अज़ीज़ान मोहतरम, हमने अपनी गुफ्तगू को खत्म किया। अल्लाह ताला आपको सिवाय गम हुसैन के किसी गम में न रुलाए। तारीख ये बताती है कि जब अब्दुल्ला बिन इब्ने जाफर देखते हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला की तरफ जाने के लिए तैयार हैं और अब उन्हें नहीं कोई रोक सकता, और वो अपनी किसी एक उज्र की वजह से उन्हें साथ नहीं ले जाया जा रहा, तो अब्दुल्ला बिन जाफर ये कहते हैं कि मौला, मैं खुद तो किसी वजह से, बीमारी की वजह से आपके साथ नहीं जा सकता, लेकिन मैं इन बच्चों को आपके साथ भेजना चाहता हूं ताकि जब आप पर कोई बुरा वक्त आए तो ये बच्चे मेरी तरफ से जो हैं आप पर कुर्बान हो जाएं। कभी कभी इंसान ये सोचता है कि करबला में सिर्फ अब्दुल्ला बिन जाफर ऐसे नहीं थे, बल्कि और भी दो तीन शख्सियात थी कि जिनकी तरफ मैं इशारा करूंगा। लेकिन इससे पहले कभी इंसान ये सोचता है कि अगर कभी हमें अपनी जिंदगी में दोनों में से एक रास्ता इंतखाब करना पड़े कि हम अपने बच्चों को कुर्बान करें या अपने आप को कुर्बान करें, तो यकीनन हम में से हर शख्स ये कहेगा कि हम अपने बच्चों को बचा लेंगे और अपने आप को कुर्बान कर देंगे। देखें, किताबों में लिखा हुआ जो है उसको पढ़ना और मिंबर पर बयान करना बिल्कुल और चीज है, लेकिन ये शख्सियात जिस कर्बनाक कैफियत से गुजर रही थी उनको फील करना ये बहुत मुश्किल काम है कि एक औलाद को पहले कुर्बान करना और खुद बाद में कुर्बान होना, ये बहुत मुश्किल काम है। खुद पहले कुर्बान होना आसान काम है और औलाद को कुर्बान करना जो है, औलाद को बाद में बेशक कुर्बान हो, ये आसान। और यही चीज हम देखते हैं करबला में, उम्मुल बनीन ने साथ नहीं आ सकी, लेकिन अपने बच्चों को, आपने चार बच्चों को आपने करबला में भेजा, और फिर जन्नतुल बकी में आपके वो दर्दनाक मरसिया और नोहा जो इन चार बच्चों के लिए आप पढ़ा करती थी कि ऐ मदीने की औरतों, आज के बाद मुझे उम्मुल बनीन ना कहो, इसलिए कि वो बेटे कहाँ जिनकी मैं माँ थी, वो कहाँ, उनकी शहादत हो चुकी है। और फिर हजरत हसन मुश्तबा इमाम वो अपने बच्चे को वसीयत करते हैं कि बेटा, अगर कभी वक्त आए तो तुम भाई हुसैन के ऊपर अपने आप को कुर्बान कर देना। बस अज़ादारो, तारीख ये बताती है कि जब शब आशूर आती है तो हजरत जैनब सलामुल्ला अलैहा अपने खैमे में बड़ी बेचैनी के साथ अपने भैया का इंतजार करती हैं। इमाम हुसैन आते हैं, जैनब तड़प कर पूछती हैं कि भैया क्या खबर लेकर आए हो, आखिरी जानती थी कि आखिरी मरतबा दुश्मन के साथ गुफ्तगू हो रही है, और उसका नतीजा हजरत जैनब जानना चाहती थी। कहा, भैया क्या खबर लाए हो, क्या कल जंग होगी या जंग नहीं होगी? इमाम हुसैन ने जवाब दिया, बहन जैनब, कल जंग होगी, और जब ये आशूर का सूरज गुरूब होगा तो हमारे सूरज खून में डूब चुके होंगे। बस ये सुनना था कि अज़ादारो, जब इमाम ने ये ऐलान किया, बीबियां अपने बच्चों को तैयार करने लगी जिहाद के लिए, जंग के लिए, मौला पर अपने आप बच्चों को कुर्बान करने के लिए, उनके हौसले बढ़ाने के लिए। तारीख ये बताती है कि जैनब ने अपने दोनों बच्चों को बुलाया और ओनो मोहम्मद को बुलाने के बाद कहा कि बच्चों, तुम जानते हो कि तुम्हारे दादा कौन थे, तुम ये भी जानते हो तुम्हारे नाना कौन थे, तुम्हारे दादा जाफर तैयार थे और तुम्हारे नाना अली मुर्तजा थे,
तुम्हें ये भी पता है कि तुम्हारे दादा किस तरह से जंग किया करते थे, तुम्हें ये भी पता है कि तुम्हारे नाना की जंग कैसी थी, अली मुर्तजा की जंग कहती। बच्चों कल जब मैदान जंग में जाना तो मुझे शर्मिंदा मत करना, तुम जाफर तैयार के पोते हो, तुम अली मुर्तजा के नवासे हो, और देखना कि जब मैदान जंग में जाना और तलवारें चमकती हुई तुम्हें नजर आए तो कहीं खौफ से जंग के मैदान से भाग मत जाना। बस अज़ादारो, तारीख ये बताती है कि जब वक्त आता है ये बच्चे अपने मामू के पास जाते हैं इजाजत लेने के लिए, मौला हमें इजाजत दीजिए, हम जंग करने के लिए जाना चाहते हैं। इमाम हुसैन के लिए औनो मोहम्मद को इजाजत देना आसान काम नहीं था। औनो मोहम्मद को जब इजाजत ना मिली तो एक मर्तबा शहजादी जैनब आती हैं और कहती हैं कि भैया दो चीजें तारीख में नकल है, मैं दोनों आपके सामने रखूंगा कि भैया मैंने आज तक जिस चीज का भी आपसे तकाजा किया है आपने कभी मना नहीं किया। भैया आज जैनब आपसे ये तकाजा करती है कि उसके बच्चों को जंग में जाने की इजाजत दे दी जाए। बास तारीख में ये लिखा है कि जैनब ने कहा कि भैया जैनब ने आपसे कभी कुछ नहीं मांगा, जैनब ने कभी आपसे कुछ नहीं चाह। भैया आज जैनब आपसे एक तकाजा कर रही है, जैनब चाहती है कि उसके बच्चों को मैदान जहाद में भेज दिया जाए। बस अज़ादारो, ये वो वक्त था कि हुसैन के लिए मुमकिन ना था कि वो बच्चों को इजाजत ना देते, मैदान में जाने की इजाजत दी। और आपको पता है इन बच्चों को तैयार किसने किया? ये बच्चे वो खुशकिस्मत थे कि अबुल फजल अब्बास ने अपने हाथ से इन बच्चों को जंग के लिए तैयार किया और मैदान जंग में इनको भेजा। लेकिन जब ये बच्चे मैदान जंग में जाने लगे तो एक मर्तबा जैनब ने फिर अपने बच्चों से कहा, बच्चों मुझे शर्मिंदा मत करना, और साथ ये कहा कि देखो अगर लड़ते लड़ते तुम दरियाए फुरात तक पहुंच जाओ तो देखना पानी को हाथ मत लगाना और पानी मत पीना, इसलिए कि खैमे में अली असगर अभी भी प्यासे हैं, सकीना अभी भी प्यासी हैं, और बच्चों की सदाए अलातश अभी भी आ रही है। बस अज़ादारो, फिर वो वक्त आया जब इन बच्चों ने बड़ी शुजात के साथ, बड़ी बहादुरी के साथ उन्होंने जंग की, और ये कह के जंग कि अरे हम जाफरे तैयार के पोते हैं, हम अली मुर्तजा के नवासे हैं, अरे क्या तुम ये समझते हो कि दीन लावारिस हो चुका है? खुदा की कसम जब तक हम जिंदा हैं ये दीन लावारिस नहीं हो सकता। लेकिन अज़ादारो कब तक ये जंग होती रही, हमले होते रहे, तलवारें लगती रही, बच्चे जख्म खाते रहे, यहां तक के जमीने करबला पर गिर गए। और एक मर्तबा बच्चों ने कहा, मामू हमारी मदद को आइए। हुसैन ने अब्बास से कहा, अब्बास मेरी मदद करो। दोनों मैदान में जाते हैं, एक बच्चे का लाशा अब्बास उठाते हैं, दूसरे बच्चे का लाशा हुसैन उठाते हैं। दरे खैमा पर पहुंचते हैं, उधर फिज़ा बीबी से कहती है कि बीबी आपके बच्चे आए हैं। ये सुनना था जैनब ने तड़प के कहा, अरे मैंने अपने बच्चों को क्या वापस आने के लिए भेजा था? ये कहना था कि फिज़ा ने कहा, नहीं बीबी आप आइए देखिए तो सही, बच्चे किस हालत में आए हैं, किस हालत में आए हैं। अब जो जैनब खैनम खैमे से निकली, बच्चों के शहीद जिस्म शहादत को देखा, एक मर्तबा जैनब ने सजदे में सर झुका दिया, अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया कि अपने बच्चों को अपने भाई पर कुर्बान कर दिया। लेकिन मैं कहूंगा यही जैनब थी जब अली अकबर की लाश खैमे में आई तो तड़प कर अपने आप को अली अकबर की लाश पर गिरा दिया। और दरबारे यजीद में जब सब बीबियां अपने अपने बच्चों के सरों को अपनी गोदियों में रखे हुए थी तो दो सर ऐसे थे जिनको देख के किसी ने कहा, अरे क्या ये बच्चे लावारिस हैं? तो एक मर्तबा जैनब ने तड़प कर कहा, अरे ये मेरे बच्चे हैं, लेकिन हाय मेरा हुसैन। अलानतुल्लाह अला कौमि ज़ालिमीन सयालमु लज़ीना ज़लमु अय्याउ मुनक़लिबिन यनक़लिबून। अल्लाहुम्मा ग़फिर लिल मुमिनीना वल मुमिनात व
والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين.